concept dikhata hu. So this is the room of at this place, a deluxe room, looks quite nice and proper setup. You have the walls, the color textured walls, room setup of the room. ये बालकनी आता है आपको पूरा दिन भर ये नदी का नजारा दिखेगा. कृष्णा के बाजू में बैठे हैं राधा मोहन, ये आपको अच्छा लगेगा. एक वृंदावन वाला फीलिंग आएगा, कृष्णा मोर तो दिखा नहीं, अदरवाइज पूरा वृंदावन का फीलिंग. ये दो रूम है बाजू बाजू, सो दो फैमिली आ रहे हैं तो यू कैन टेक वन कॉम्प्लेक्स वन two rooms side by side and you can spend your lovely time, sit out on the chairs, yahan baith jao aur aaram se apna time spend karo, spend your lovely times here, right? To filhal is room se nikalte hain, ready kar rahe hain, let's go. Acha hai, these rooms are nice, sofa bhi hai. चलो रूम से निकलने के बाद सीधा एकदम आप नीचे आ जाते हैं. सो देयर इज अ चिल्ड्रंस पार्क फॉर यू एंड योर फैमिली, फॉर योर किड्स. दे कैन स्पेंड सम लवली टाइम दिस चिल्ड्रंस पार्क. काफ़ी मैं भी अगर बच्चा होता तो शायद ये जगह मेरे लिए होता, बट फिलहाल चलो बचपन कभी वापस नहीं आता, मन होता बट लवली मतलब लाल पीला हरा नीला लवली. काफ़ी सारे एक्टिविटीज़ हैं इसमें, मतलब बच्चे लोग तो पूरा फुल टाइम पास हो जाए. एक एक करके मैं ट्राई भी कर लेता ना अगर छोटा होता, बट अभी इट इज़ नॉट एडवाइजेबल, नाइदर आई शुड डू इट. बट आप देखो कितने सारे एक्टिविटीज़ है, पूरा भरा हुआ है. वाह मज़ा आया. मतलब हमारे समय में तो वो झूला मिलता था और स्लाइड मिलता था, अभी तो इतने सारे पता नहीं क्या क्या बच्चे लोग करते हैं. अच्छा है, इट्स अ नाइस वन. दिस इज द चिल्ड्रंस एक्टिविटी जोन, मतलब एक पार्क है जहाँ पे बच्चे लोग कुछ भागम भाग आउटडोर एक्टिविटी कर सकते. बाकी और क्या है देखते हैं, चलिए लेट्स गो. चलो इस लॉन से चलते चलते मेरे को एक अच्छा चीज़ आ नज़र में, इट इज़ वंडरफुल ना. सेव द ट्रीज, द कॉन्सेप्ट, सी द कॉन्सेप्ट, सेव द ट्रीज, अच्छा लगा. दिस इज द पॉइंट जहाँ यू गेट द बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स. यहाँ पे देयर आर बैटरी ऑपरेटेड व्हीकल्स इफ यू विश टू कवर अप द प्लेस, बिकॉज काफ़ी लंबा जगह है, इट्स अ बिग स्पेस जहाँ पे आपको ये कवर करने में यू नीड अ व्हीकल टू कवर अप. एंड मेरे को पता नहीं ऑनेस्टली कितना बड़ा है, एक बार इनको पूछते हैं लोकल लीडर, ये कितना बड़ा जगह है. टोटल 133 एकर्स ऑफ लैंड, राइट? सो probably it will take some time to cover up the entire place, so you can take this back, so you can take the cycles also and you can cover up. There are cycles, unicycles, bicycles, like wahan pe you can take a double ride and you can just cover up, right? So let's go around and just check it out, yahan pe kya kya cheez hai, and I can make out. It's time to go around, take a cycle and go around so that mere ko pata bhi chal jayega yahan pe kya kya hai nahi, and I can show it. And later on you can come down and plan a trip with your family to come down to this place and have a wonderful trip for a day or two, or two night, three days, or two night, one night, two days, something like that, sort of, with your family. So let's go around. Yeah, we were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're causing them wrong. You got me like, oh.
demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Kids, there's so many things you can do it. I think I'm not for you with your kids and spend. The kids can spend some lovely time right here with, while gaming, because a lot of people are crazy about gaming. So a lot of things you can do here. Up under Raja or so many games. Right? So this King of Hammer, boom, boom. Bada wala hammer leke aapko boom karna hai. Lovely thing here is there's a bumping car. This bowling, this basketball, अंदर में basketball भी है. So there's a basketball. Shoot the hoops once, right? And so here is the bumping cars, right here on the back side. You can see the bumping cars. So the kids say, आपको खुद को भी cars चलाना बहुत पसंद है. You can come down here. The bumping cars, right? So quite exciting, and you can spend some lovely time up here at the game zone. They charge you separately for different games. For bumping cars, it's something 100 rupees, करीब 100 रुपए हैं. और different games के लिए 100-150 सारे games का ऐसे ही prices है. बहुत ज़्यादा नहीं है. Honestly, मैं यहाँ पे check कर रहा. So you can try it. You can spend some lovely time. साइकिलिंग करते करते मैं एक ऐसा जगह में आके पहुंच गया हूँ जहाँ पे कोई नहीं है. ट्रस्ट मी, इस जगह केवल मैं हूँ, मेरा साइकिल है, पेड़ है, नदी है, बिकॉज ये आइलैंड है, रिवरन आइलैंड, और पूरा सन्नाटा है. रात को यहाँ पे तो आप आ नहीं सकोगे, मतलब इतना खाली जगह है, आप आ ही नहीं पाओगे. हालाँकि यहाँ लाइट्स है, स्ट्रीट लैम्प्स दिया हुआ है, देखिए रास्ता बना हुआ है, स्ट्रीट लैम्प्स आर देयर, बट आपको साहस नहीं हुआ यहाँ पे. और इस जगह में मैं साइकिल को रख दिया हूँ, कोई नहीं है यहाँ पे. मैं एक बार दिखाता हूँ आपको अंदर में. जस्ट लेट मी शो यू. यहाँ पे द रिवर, यहाँ पे जो जगह से मैं पहुँचा हूँ, बबूल के ट्री है, ये नदी है. अब देखो मैं अंदर से जा रहा हूँ. यू कैन सी दैट दिस इज द रिवर. टेक यू टू द प्लेस. This is the river. देखिए पीछे में नदी दिख रहा है, पूरा नदी के किनारे, मतलब ये तो आइलैंड है, चारों तरफ नदी है और बीच में ये आइलैंड है, द्वीप है. और ये देखो आप, लोहे के जाली लगा हुआ है ताकि कभी बाढ़ आ जाए, बाढ़ तो आता ही है, ये वॉश अवे ना हो जाए. तो यू कैन सी दैट द फेंसेस आर देयर, द आयरन फेंसेस आर देयर. और ये पूरा नदी के किनारे में खड़ा हूँ एकदम. Let's see. I never expected a place like this. Trust me, guys. I never expected कि ऐसे भी एक आइलैंड होगा जहाँ पे लोग आके रह सकते हैं, वो भी आंध्र प्रदेश में. और
यहाँ पे ऐसा कुछ है, बट मेरे को दुख इस जगह में लगा कि यहाँ पे आके जो लास्ट ईयर फ्लड हुआ और ये कोविड गया, तो इस सारे चक्कर में ना यहाँ का मेंटेनेंस में काफ़ी असर आया है। मतलब यहाँ पे काफ़ी सारे चीज़ था जो आंध्र प्रदेश टूरिज्म ने डेवलप किया था, बट वो सारे चीज़ के ऊपर कहीं कहीं जगह में मेंटेनेंस पे आँच आ गया है, बिकॉज टूरिस्ट नहीं आया एक साल, मेंटेनेंस हो नहीं पाया। तो उम्मीद है कि आगे दिन में ये सारी चीज़ धीरे धीरे ग्रेजुअली कवर अप एंड रिकवर एंड आगे जैसा हो जाएगा ये जगह। फिर से एक बार कभी आऊँगा, उम्मीद है। लेट्स सी, लेट्स आगे चलते दिखाते हैं। साइकिलिंग करते करते मैं फिर से और एक जगह में आके पहुंच गया हूं, जहां पर दिस अनदर अट्रैक्शन ऑफ दिस आइलैंड, दिस एक्साइटमेंट, दिस एक्टिविटी विच इज़ नोन एज जुरासिक पार्क। इट्स रोबोटिक जुरासिक पार्क। यू कैन सी बच्चों का एक एक्टिविटी जोन है, लाइक फॉर फैमिलीज ऑल्सो इट्स अ प्लेस, लवली प्लेस वेर यू कैन कम डाउन एंड जस्ट हैव अ फीलिंग ऑफ द रोबोटिक जुरासिक पार्क। टीरेक्स, वैसे तो करोड़ों साल पहले ये जुरासिक वर्ल्ड कहीं ना कहीं खो गया, बट उसका एक रेप्लिका यहाँ पे बना हुआ है। यू कैन सी द रेप्लिका ऑफ दिस जुरासिक पार्क। एंड वैसे एक आइलैंड है, जंगल है, अच्छा ही लगेगा उस टाइप के एनवायरनमेंट ऐसे ही बना हुआ है। सो ऑल दिस रेप्लिकाज, टीरेक्स, टिरानोसॉरस, ट्राइसेराटॉप्स, सी रैप्टर, काफ़ी सारी चीज़ें, यू कैन सी इट, ऑल द रेप्लिकाज आर अवेलेबल। और इनका जो गेट है, दिस इज़ लवली, लाइक इट हैज़ गॉट अ प्रॉपर थीमेटिक गेट जो कि जुरासिक पार्क जैसा ही दिखता है। मेरे पीछे में वो गेट है, एंड जस्ट कम डाउन टू फैमिली, आई विल शो यू। So this is a thematic gift, right? So you can just make the entry inside and just experience with your family and probably make a trip to Bhavani Island for this wonderful Jurassic Park experience. This is basically, I would say that this is not only models, but this is robotic. Like there is a movement of every animal up here, like may it be a dinosaurus or crocodile or whatever, they are all robotics. आर्टिफिशियल ऑब्वियसली, बट सबका मूवमेंट है। एंड एक बार आप अंदर जाओगे तो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा कि कैसा है नहीं है। हाउ लॉन्ग डज इट टेक इनसाइड, कितना समय अंदर लगता है? हाउ लॉन्ग डज इट टेक? एक आदमी का 100 रुपीज़ है। हाउ लॉन्ग डज इट टेक टू कवर अप? टाइम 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 20 मिनट्स। 20 मिनट्स टाइम इनसाइड। एक बार आई विल कम डाउन टू गो वॉच इनसाइड, सो दैट आई कैन शो यू व्हाट इज इनसाइड एंड यू कैन एक्सपीरियंस एंड कम डाउन सम टाइम। चलते हैं आगे पॉइंट तक। तो अगर आप इस जगह पहुंच जाओगे, सो देयर इज अ बर्ड एनक्लेव, आई विल शो यू, सी ऑल बर्ड्स ऑलरेडी रिटन, बर्ड्स एनक्लेव, सो मेनी स्पीसीज ऑफ बर्ड्स, लव बर्ड्स, फिंच है यहाँ पे, ग्रीन फिशर है, कॉकटेल है, येलो साइडेड कॉर्नियर है, जावा स्पैरो है, काफ़ी सारे बर्ड्स इसके अंदर है। एंड अभी तो क्लोज है, द डोर्स आर क्लोज, जब खुलेगा तो मैं अंदर कभी ले जाऊंगा आपको, बट आवाज़ खुद पता चल गया कितने पंछी है उसके अंदर, वंडरफुल ना। तो आएंगे, बाद में आऊँगा मैं, एक बार खुल जाए आई विल कम। सो काफ़ी देर साइकिलिंग करने के बाद मैं फिलहाल अभी मैं थोड़ा टायर्ड है, टायरिंग लग रहा है, टायर्ड हो गया हूँ, क्योंकि पूरा आइलैंड का चक्कर मैंने लगाया है साइकिल से। अभी आके फिर वही लॉन साइड, जो रिवर फ्रंट लॉन है, वहीं पर आके बैठा हूँ और काफ़ी सुकून लग रहा है कि यहाँ पे ठंडी है, थोड़ा सा पेड़ का छावा है,
छाई है और सामने कृष्णा है, पर इस जगह में बैठ के किसको अच्छा नहीं लगेगा। मंदिर सिटिंग या नदी के सामने बैठा हूँ और पीछे मेरा रूम साइड कॉटेज है, तो यहाँ पे बैठ के थोड़ा सा पेड़ के नीचे आराम से हवा खा रहा हूँ। और आपको बता दूँ फिलहाल चलिए मैंने पूरा आइलैंड आपको एक बार घूम के दिखाया है, इसमें क्या क्या एक्टिविटी है। हालांकि वहाँ पे एक बर्ड्स एरिया था वो मैंने पूरा आपको दिखा नहीं पाया, बट आई विल शो यू डेफिनेटली। और शाम को मैं रिवर क्रूजिंग दिखाऊंगा आपको, मतलब यहाँ पे जो वाटर स्पोर्ट्स है वो मैं दिखाऊंगा। ठीक है, तो बने रहिए, आई प्रॉमिस यू आई विल शो यू।